नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी दोस्तों की स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? अच्छे होंगे दोस्तों। चलिए आज हम कबेल्को एक्सावेटर का वर्क करते हुए आपको वीडियो हम दिखाते हैं। आज के वीडियो में हम यही सब दिखाएंगे दोस्तों। आप लोग के लिए वीडियो बनाए, आप लोग मेरे को सपोर्ट कीजिए, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर सब्सक्राइब सब कीजिए दोस्तों। और बहुत ही आशा से वीडियो बनाते हैं आप लोगों के लिए। हमेशा वीडियो बनाते रहते हैं, हम अपने चैनल पर अपडेट करते रहते हैं करते रहेंगे दोस्तों। प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपका दिल में लगता है जो कि इतना ही सही है तो कर दीजिए प्लीज़ दोस्तों। बहुत रिक्वेस्ट है, अगर सपोर्ट करोगे तो हम भी थोड़ा आगे की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। पर आप लोग सपोर्ट ही नहीं करोगे तो हम वीडियो कैसे बनाएंगे दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट है, एक लाइक, एक कमेंट, एक शेयर, सब्सक्राइब, फॉलो ज़रूर कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों।